हम जो रहते हैं त्रिपुरा पे, यहाँ पर बहुत ज़्यादा जंगल वगैरह होता है। ये देख सकते हो यहाँ पर जंगल, यहाँ पर शेर वगैरह आता रहता है। तो कभी कभी शेर वगैरह दिखे तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। सारे इधर जंगल है, ये पर शेर आता है, देख सकते हो शेर वगैरह। देख के नहीं लगता इधर शेर आएगा, घंटा शेर आएगा इधर। गाय वगैरह आती है, घास खाती है। और उस जंगल के बीच में हमारा जो नया फार्म है वो हम लोगों ने बनाया। और ये है पीक का फार्म, देख सकते हो। और ये है फार्म, और हमारा घर जो ये देखो खिड़की दिखाई दे रहा है, वो है हमारा घर।